एक काम करती हूँ, अपने पोते का मूंछ काट देती हूँ। रुक जा मम्मी, तू ये क्या कर रही है? मैं अपने पोते का मूंछ काट रही हूँ ताकि मेरा पोता जल्दी से जवान दिखने लगे। तू पागल हो गई है क्या? आखिर मूंछ काटने से इतना छोटा बच्चा जवान कैसे हो जाएगा? शायद तुझे पता नहीं है, लड़कों का मूंछ काटने से लड़के जवान दिखने लगते हैं। इतना बोलकर बुढ़िया अंडा खाने लगती है। ले बेटा, तू भी खा ले। रुक जा मम्मी, क्या तुझे पता नहीं है कि 6 महीने तक बच्चों को दूध के अलावा कुछ नहीं खिलाया जाता है? ये सब कहने की बातें हैं, बच्चों को हम कुछ भी खिला सकते हैं। छोड़ो मेरे बच्चे को, मैं तुम्हें नहीं खिलाते दूंगी। दीपिका अपनी माँ से अपने बेटे को छीन लेती है तू टेंशन मत ले बेटा, मैं तुझे बहुत जल्द जवान करके मानूंगी। और तभी दीपिका यहाँ पर आ जाती है। आखिर तुम्हें क्या हो गया है कि तुम मेरे बेटे को इतना जल्दी जवान करना चाहती हो? क्या तुझे पता नहीं है कि घर में कोई कमाने धमाने वाला नहीं है? मेरा पोता जवान हो जाएगा तभी तो पैसा कमा कर ला कर देगा। मेरे बेटे को जवान करने की जरूरत नहीं है, चली जाओ यहाँ से।